तो हेलो गाइस, ये एमयू फ़ोन आया है चार्जिंग कनेक्टेड के लिए। कस्टमर बोलता है भाई चार्ज नहीं हो रहा है। जब मैंने इसे खोला तो इसके अंदर कनेक्टर ही अलग पड़ा बेचारे की। उसने इतनी तेज़ पिन लगाई, जो भी करा, तो वो टूटा ही पड़ गया। ये प्रिंट मोबाइल के प्रिंट से ही उखड़ गया। अब मैंने इसमें नया कनेक्टर डाल दिया, ये देखिए आप। और अब चेक करते हैं चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो ये लीजिए भाई, चेक करें, ये हो रहा है चार्ज और ये ले रहा है 0.67 एम्पेयर, जो इसके लिए काफ़ी है।